हेलो पिला माने, तुम्हें माने पूर्वरु सह समीकरण रो समाधान प्रक्रिया विभिन्न प्रणाली में पढ़च। अच्छा कही पार से अंत गोटे प्रक्रिया ठीक अच्छे प्रतिकल्पन प्रणाली। या छड़ा तुम्हें अपसारण प्रणाली वज्रगुण प्रणाली जान एवं आउ गोटे प्रणाली लेखचित्र साहाय्य समाधान जान। आज मु तुमको सह समीकरण समाधान आउ गोटे प्रणाली कह से प्रणाली है क्रेमर नियम साहाय्य सह समीकरण समाधान। आम आज आलोच्य विषय क्रेमर नियम साहाय्य सह समीकरण समाधान। पिला माने क्रेमर नियम जानिबा पूर्वरु आमे मैट्रिक्स आउ डिटरमिनेंट कौन जानिबा। मैट्रिक्स कहिले किछि संख्या को धाड़ी और स्तंभ रे एभली भाव रे सजे लिखा जाए जेपर कि समस्त स्थान पूर्ण हो रहिबो, कौनसी स्थान शून्य शून्य रहिबो नहीं एवं से समस्त संख्या को आम गोटे बंधन भितर रखा विशेषकर एक वर्ग बंधन भितर आम रखिपर। मु वर्तमान गोटे मैट्रिक्स रो उदाहरण तुमको दूच। पिला माने मु एठी चारिटी संख्या को गोटे वर्ग बंधन मध्य गोटे धाड़ी दुईटी संख्या एवं गोटे स्तंभ में दुईटी संख्या यह भाव में सजे लिखी यह आम 2x2 मैट्रिक्स बोली कही पार जेहेतु ए दुईटी धाड़ी और दुईटी स्तंभ रही। आम 9 संख्या को 3 धाड़ी और 3 स्तंभ में मध्य सजे रखिपर। ଏହାକୁ ଆମେ 3x3 ମେଟ୍ରିକ୍ସ କହିପାରିବା। ଏହା ମଧ୍ୟ ଏକ ବର୍ଗ ମେଟ୍ରିକ୍ସ ଅଟେ। ତେଣୁ ପିଲାମାନେ ଗୋଟେ 2x2 ମେଟ୍ରିକ୍ସର ସାଧାରଣ ରୂପ ଏହିଭଳି ହେବ। तबे पिला माने प्रत्येक वर्ग मैट्रिक्स सह गोटे निर्दिष्ट संख्या संपुक्त ताकु आमे कहिबा मैट्रिक्स रो डिटरमिनेंट। मु वर्तमान तुमको एई मैट्रिक्स रो डिटरमिनेंट विषय रे कहिबि। जदि एको मैट्रिक्स ए एई भली हुए ए बी सी डी चारिटी संख्या गोटे वर्ग बंधनी मध्य सहित संपृक्त डिटरमिनेंट है ऑर्डर ऑफ ए। आकु आमे ए डी माइनस बी सी बोली लिखिबा ए इंटु डी ए डी माइनस बी इंटु सी बी सी। तेणु ए मैट्रिक्स ए रो डिटरमिनेंट ए डी माइनस बी सी हबो। पिला माने आमे जेहेतु सह समीकरण समाधान रे दुईट अज्ञात राशि नहींचे आमको 2x2 वर्ग मेट्रिक्स आवश्यकता रही। जदि आम सह समीकरण में 3 अज्ञात राशि था आम 3x3 वर्ग मेट्रिक्स सहायता नहीं था जहाँकि आम पाठर परिसर भुक्त नुहे। तेज आस पा मेट्रिक्स आउ डिटरमिनेंट नियम गुड़ी वर्तमान आम देखा। किसी संख्या को धाड़ी और स्तंभ एक बंधनी मध्य लिखिले ताको आमे मैट्रिक्स कहवा तेरे समस्त धाड़ी स्तंभ में सामान संख्यक संख्या थी आवश्यक। जो मैट्रिक्स रे दुईट धाड़ी और दुईट स्तंभ थाए 2x2 मैट्रिक्स कहवा।
ସେହିପରି ତିନି ଇଣ୍ଟୁ ତିନି ଓ ଚାରି ଇଣ୍ଟୁ ଚାରି ମେଟ୍ରିକ୍ସରେ ଯଥାକ୍ରମେ ତିନୋଟି ଓ ଚାରୋଟି ଲେଖାଏଁ ଧାଡ଼ି ଓ ସ୍ତମ୍ଭ ଥାଏ। ଯେଉଁ ମେଟ୍ରିକ୍ସରେ ଧାଡ଼ି ସଂଖ୍ୟା ସ୍ତମ୍ଭ ସଂଖ୍ୟା ସହ ସମାନ ତାକୁ ବର୍ଗ ମେଟ୍ରିକ୍ସ କୁହାଯାଏ। ପ୍ରତି ବର୍ଗ ମେଟ୍ରିକ୍ସ ସହ ଏକ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ସଂଖ୍ୟା ସମ୍ପୃକ୍ତ, ସେହି ସଂଖ୍ୟାକୁ ବର୍ଗ ମେଟ୍ରିକ୍ସର ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟ କୁହାଯାଏ। ଯଦି ମେଟ୍ରିକ୍ସ ଏ ସି ବି ଡି ହୁଏ ତେବେ ଏହାର ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟ ଅର୍ଡର ଅଫ୍ ଏ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ସି ବି ଡି ଅର୍ଡର ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ଡି ମାଇନସ୍ ବି ସି ହେବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ପିଲାମାନେ ତମେ ମେଟ୍ରିକ୍ସ ଆଉ ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟର ବିଭିନ୍ନ ନିୟମ ଜାଣିଲ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ କ୍ରେମେର୍ସଙ୍କ ନିୟମ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା। ଆଚ୍ଛା ପିଲାମାନେ, କହିପାରିବ ସହ ସମୀକରଣର ସାଧାରଣ ରୂପଟି କ'ଣ ହେଇପାରେ? ହଁ, ତମେ ଠିକ୍ କହିଛ। ଏ ୱାନ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ବି ୱାନ୍ ୱାଇ ପ୍ଲସ୍ ସି ୱାନ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ ଏବଂ ଏ ଟୁ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ବି ଟୁ ୱାଇ ପ୍ଲସ୍ ସି ଟୁ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ। ତେବେ କ୍ରେମେର୍ଙ୍କ ନିୟମ ସାହାଯ୍ୟରେ ସହ ସମୀକରଣ ଦ୍ୱାରା ସମାଧାନ ବେଳେ ଦୁଇ ଧ୍ରୁବକ ପଦ ସି ୱାନ୍ ଓ ସି ଟୁ କୁ ଆମେ ଦକ୍ଷିଣ ପାର୍ଶ୍ୱକୁ ନେବା, ଯାହାଫଳରେ ସମୀକରଣ ଦ୍ୱୟ ଏହିଭଳି ହେବ। ଏ ୱାନ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ବି ୱାନ୍ ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ସି ୱାନ୍ ଏବଂ ଏ ଟୁ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ବି ଟୁ ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ସି ଟୁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ପିଲାମାନେ ଏ ୱାନ୍ ବି ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ସି ୱାନ୍ ଏବଂ ଏ ଟୁ ବି ଟୁ ଓ ମାଇନସ୍ ସି ଟୁ କୁ ନେଇ ଆମେ ତିନିଟି ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟ ଗଠନ କରିବା। ଦେଖ ପିଲାମାନେ, ମୁଁ ତିନିଟି ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟ ଗଠନ କରୁଛି। ପ୍ରଥମେ ଏ ୱାନ୍ ଏ ଟୁ ବି ୱାନ୍ ବି ଟୁ କୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟ ଗଠନ କରିବା। ଏବଂ ଏହାକୁ ଆମେ ଡେଲ୍ଟା ବୋଲି ଲେଖିବା। ତମେ ଜାଣିଛ ପିଲାମାନେ, ଡେଲ୍ଟା ଯାହାକୁ ଆମେ ତ୍ରିକୋଣ ଭୂମି କହୁଛେ, ତାର ସିମ୍ବଲ ତ୍ରିଭୁଜ, ତେଣୁ ଡେଲ୍ଟାକୁ ଆମେ ଏଇଭଳି ଲେଖିବା। ଦ୍ୱିତୀୟ ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟ, ଏଇ ଯେଉଁ ଧ୍ରୁବକ ପଦ ମାଇନସ୍ ସି ୱାନ୍ ଆଉ ମାଇନସ୍ ସି ଟୁ ରହିଲା, ତାକୁ ଏବଂ ବି ୱାନ୍ ବି ଟୁ କୁ ନେଇ ଗଠନ କରିବା, ଯାହାଫଳରେ ଆମକୁ ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବାରେ ସହଜ। ତେଣୁ ଡେଲ୍ଟା ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟ ଏ ୱାନ୍ ଏ ଟୁ କୁ ବଦଳେଇ ତା ବଦଳରେ ଆମେ ମାଇନସ୍ ସି ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ସି ଟୁ ଲେଖିବା। ଅତଏବ ଦ୍ୱିତୀୟ ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟଟି ମାଇନସ୍ ସି ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ସି ଟୁ ବି ୱାନ୍ ବି ଟୁ ଏହିଭଳି ହେବ, ଏବଂ ଏହାକୁ ଆମେ ଡେଲ୍ଟା ଏକ୍ସ କହିବା। ପିଲାମାନେ, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଜାଣିଲେ ଡେଲ୍ଟା ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ୱାନ୍ ଏ ଟୁ ବି ୱାନ୍ ବି ଟୁ, ଡେଲ୍ଟା ଏକ୍ସ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ସି ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ସି ଟୁ ବି ୱାନ୍ ବି ଟୁ। ସେହିପରି ଆମେ ତୃତୀୟ ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟଟି ମଧ୍ୟ ଲେଖିପାରିବା, ତାହା ହେଲା ଡେଲ୍ଟା ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ୱାନ୍ ଏ ଟୁ ମାଇନସ୍ ସି ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ସି ଟୁ। ଏଠାରେ ଧ୍ରୁବକ ପଦକୁ ୱାଇର ସହଗ ଦ୍ୱାରା ସ୍ଥାନାନ୍ତରିତ କରାଗଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଏଇ ତିନିଟି ଡିଟର୍ମିନାଣ୍ଟର ମୂଲ୍ୟ ନିରୂପଣ କରିବା, ଏବଂ ଆମେ ପାଇବା ଡେଲ୍ଟା ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ୱାନ୍ ବି ଟୁ ମାଇନସ୍ ଏ ଟୁ ବି ୱାନ୍। ପିଲାମାନେ, ତୁମେମାନେ ଜାଣିଛ ସହ ସମୀକରଣର ସମାଧାନ ପାଇଁ ଆମର ଗୋଟେ ସର୍ତ୍ତ ଆବଶ୍ୟକ, କହିପାରିବ ସେହି ସର୍ତ୍ତଟି କ'ଣ? ଠିକ୍ କହିଛ, ଏ ୱାନ୍ ବି ଟୁ ମାଇନସ୍ ଏ ଟୁ ବି ୱାନ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ। ଅତଏବ ଆମେ ଯେଉଁ ଡେଲ୍ଟା ପାଇଲେ ଏ ୱାନ୍ ବି ଟୁ ମାଇନସ୍ ଏ ଟୁ ବି ୱାନ୍, ଦାଟ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ, ବା ଡେଲ୍ଟା ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଡେଲ୍ଟା ଏକ୍ସ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ବି ୱାନ୍ ସି ଟୁ ମାଇନସ୍ ବି ଟୁ ସି ୱାନ୍, ଏବଂ ଡେଲ୍ଟା ୱାଇ ଲେଖିପାରିବା ତେବେ ଆସ ପିଲାମାନେ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏକ୍ସ ଓ ୱାଇର ମୂଲ୍ୟ ନିରୂପଣ କରିବା। ଏକ୍ସ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଡେଲ୍ଟା ଏକ୍ସ ବାଇ ଡେଲ୍ଟା, ଏବଂ ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଡେଲ୍ଟା ୱାଇ ବାଇ ଡେଲ୍ଟା, ଯେଉଁଠାରେ ଡେଲ୍ଟା
not equal to 0. पिला माने एहा को क्रेमर्स को नियम कहा जाए एवं आमे क्रेमर्स को नियम व्यवहार करी सह समीकरण और समाधान किभली करिवा आमे सिखले तेबे पिला माने सह समीकरण द्वयरो आमे पाइबा a1x plus b1y is equal to minus c1 एवं a2x plus b2y is equal to minus c2 a1 b1 minus c1 एवं a2 b2 ओ minus c2 को नै आमे तीनोटी 2 into 2 डिटरमिनेंट विचार करिवा प्रथम डिटरमिनेंट a1 a2 b1 b2 जहा को आमे डेल्टा कहिबा देखो पिला माने ध्रुवक पद माइनस सी वन ओ माइनस सी टू को ए वन ओ ए टू द्वारा स्थानांतरित कले आमे पाइबा माइनस सी वन माइनस सी टू बी वन बी टू सेहीपरि ध्रुवक पद को वाई र सहग बी वन ओ बी टू द्वारा स्थानांतरित कले आमे पाइबा ए वन ए टू माइनस सी वन माइनस सी टू तेणु आमर द्वितीय डिटरमिनेंट माइनस सी वन माइनस सी टू बी वन बी टू जहाँ को आमे डेल्टा एक्स कहिबा तृतीय डिटरमिनेंट a1 a2 माइनस c1 माइनस c2 एहा को आमे डेल्टा वाई कहिबा वर्तमान पिला माने डेल्टा इज इक्वल टू a1 b2 माइनस a2 b1 डेल्टा एक्स इज इक्वल टू b1 c2 माइनस b2 c1 एवं डेल्टा वाई इज इक्वल टू c1 a2 माइनस c2 a1 अतएव डेल्टा एक्स by delta is equal to x एवं delta y by delta is equal to y जो उठारे delta not equal to 0 तुम्हें मैंने वज्रगुण पद्धति रे समाधान जानिछ वर्तमान में क्रेमर को नियम सहायता रे मते समाधान कोन जान ले तबे क्रेमर को नियम वज्रगुण प्रणाली रो किभली अन्य एक रूप ताहा वर्तमान में जानिबा वज्रगुण पद्धति रे x by b1 c2 minus b2 c1 is equal to y by c1 a2 minus c2 a1 is equal to a को by a1 b2 minus a2 b1 that implies x by minus c1 माइनस सी टू बी वन बी टू इज इक्वल टू वाई वाई ए वन ए टू माइनस सी वन माइनस सी टू इज इक्वल टू एक बाई ए वन ए टू बी वन बी टू तेबे पिला माने माइनस सी वन माइनस सी टू बी वन बी टू ए डिटरमिनेंट डेल्टा एक्स बोली आमे जानिचे दैट इंप्लाइज एक्स बाय डेल्टा एक्स इज इक्वल टू वाई बाय डेल्टा वाई इज इक्वल टू एक बाय डेल्टा अतएव एक्स इज इक्वल टू डेल्टा एक्स बाय डेल्टा वाई इज इक्वल टू डेल्टा वाई बाय डेल्टा जे उठारे डेल्टा नॉट इक्वल टू 0 तेबे पिला माने वज्रगुणन सूत्र रु मध्य आमे क्रेमर को नियम सहाय्य रे किभलि समाधान करिवा तार गुटिए सूत्र पाइले वर्तमान आमे देखिबा x बाय b1 c2 माइनस b2 c1 इज इक्वल टू y बाय c1 a2 माइनस c2 a1 इज इक्वल टू 1 बाय a1 b2 minus a2 b1 x by minus c1 minus c2 b1 b2 is equal to y by a1 a2 minus c1 minus c2 is equal to 1 by a1 a2 b1 b2 that implies x minus c1 minus c2 b1 b2 determinator mulo delta x is equal to y by delta y is equal to 1 by delta that implies x is equal to delta x by delta y is equal to delta y by delta ei bhali bhabe ame x o y ra mulya paile aso pile
क्रेमर नियम प्रयोग कर समीकरण समाधान करवा तीन एक्स माइनस पांच वाई माइनस चार इज इक्वल टू जीरो नौ एक्स माइनस दुई वाई प्लस एक इज इक्वल टू जीरो तीन एक्स माइनस पांच वाई माइनस चार इक्वल टू जीरो रु आमे पाइबा तीन एक्स माइनस पांच वाई इज इक्वल टू चार से भली नौ एक्स माइनस दुई वाई प्लस एक इज इक्वल टू जीरो रु आमे पाइबा नौ एक्स माइनस दुई वाई इज इक्वल टू माइनस एक अतएव ए वन इक्वल टू तीन बी वन इक्वल टू माइनस पांच माइनस सी वन इक्वल टू चार ए टू इक्वल टू नाइन बी टू इक्वल टू माइनस दुई माइनस सी टू इक्वल टू माइनस एक बर्तमान डेल्टा इक्वल टू तीन नौ माइनस पांच माइनस दुई जहाँकि तीन इंटू माइनस दुई माइनस माइनस पांच इंटू नौ तेबे आमे पाइबा तीन इंटू माइनस दुई माइनस छ माइनस इंटू माइनस प्लस पांच इंटू नौ पैंचाश पैंचाश माइनस छ अणचाश दैट नॉट इक्वल टू जीरो बर्तमान आमे डेल्टा एक्स रो मूल्य निरूपण करिबा डेल्टा एक्स इक्वल टू चार माइनस एक माइनस पांच माइनस दुई इज इक्वल टू चार इंटू माइनस दुई माइनस माइनस पांच इंटू माइनस एक व्हिच इज इक्वल टू माइनस आठ माइनस पांच इज इक्वल टू माइनस तेर डेल्टा वाई इज इक्वल टू तीन नौ चार माइनस एक इज इक्वल टू तीन इंटू माइनस एक माइनस चार इंटू नौ इज इक्वल टू माइनस तीन माइनस छत्तीस इज इक्वल टू माइनस अणचाश अतएव एक्स इज इक्वल टू डेल्टा एक्स बाय डेल्टा डेल्टा एक्स र मूल्य माइनस तेर बाय डेल्टा अणचाश इज इक्वल टू माइनस एक बाय तीन एवं वाई इक्वल टू डेल्टा वाई बाय डेल्टा माइनस अणचाश बाय अणचाश इक्वल टू माइनस एक अतएव आमे एक्स र मूल्य पाइले माइनस एक बाय तीन एवं वाई माइनस एक तेबे पिला माने क्रेमर नियम प्रयोग कर गोटे प्रश्न समाधान कली बर्तमान तमर अभ्यास प्रश्न टीए एक्स प्लस दुई वाई इक्वल टू माइनस एक दुई एक्स माइनस तीन वाई इक्वल टू बार तेबे पिला माने आज आम कौन शिखिले समान संख्यक धाड़ी और स्तंभ थिबा मैट्रिक्स को वर्ग मैट्रिक्स कहा जाए डिटरमिनेंट माध्यम रे सह समीकरण मानक समाधान रे एक्स इज इक्वल टू डेल्टा एक्स बाय डेल्टा एवं वाई इज इक्वल टू डेल्टा वाई बाय डेल्टा एहाकु क्रेमर नियम कहा जाए वज्रगुणन सूत्र ही क्रेमर नियम रो अन्य रूप अटे तेबे आज पई एतिकी बाय बाय।